हाय फ्रेंड्स, ह्यूमिडिटी कम हो गई है, खांसी हो रही है, वो भी सूखी खांसी हो रही है, रात को और ज्यादा खांसी है, खांसते खांसते परेशान हो गए। आपने कफ सिरप ट्राई कर लिया, बहुत सारी चीज ट्राई कर लिया, लेकिन आराम नहीं मिल गया। तो उसके लिए आज छोटे मोटे होम रेमेडी लेके आई हूँ। ये आपके छोटे मोटे हैं लेकिन असरदार इतने हैं कि आपके जो सूखी खांसी है आराम से चला जाएगा। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले शहद लेंगे। शहद को आपको क्या करना है, 40 डिग्री से कम गर्म पानी में डाल के उसको हिला के अच्छी तरह रात को सोने से पहले एक गिलास में पी लेना है। ओके, ऐसा करोगे तो ठीक हो जाएगा। और साथ में वाफ लेना है, यानी स्टीम लेना है आपको सोने से पहले, तो आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर खांसते खांसते गले में दर्द है तो गुनगुने पानी में नमक डाल के गार्गलिंग करना ना भूले, ऐसे गार्गल करोगे तो भी आपका ठीक हो जाएगा। तो थैंक यू सो मच, लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। बाय बाय।